तो दोस्तों, आज जब मैं टोचन कीन को लेकर बाजार की तरफ जा रहा था, तभी मैं देखा कि एक जगह ही एक ट्रैक्टर पड़ा था। तो मैं उसके पास पहुंचा और देखा कि यह ट्रैक्टर तो पूरा जंग लगा था। तो मैं ट्रैक्टर को टोचन कीन से टोचन लगा लेता हूं और हम ट्रैक्टर को लेकर अमन मैकेनिक के पास आता हूं और मैं कहता हूं कि अरे अमन भाई, इस ट्रैक्टर को डेंजर से डेंजर बना दो। तो वह मुझसे कहता है कि मैं तुम्हारा ट्रैक्टर मॉडिफाई कर दूंगा। उससे पहले जो भी निशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे और हमारा ट्रैक्टर बनकर तैयार है। ये रहा ट्रैक्टर का न्यू लुक। और कमेंट में बताओ कि इस ट्रैक्टर का क्या नाम है। सही नाम कमेंट में बताने वाले का मैं कमेंट हट करूंगा।